सर्दियाँ आ रही हैं और अपने साथ ला रही हैं खांसी और ज़ुकाम। तो इस सर्दी अगर आप खांसी ज़ुकाम से बचना चाहते हैं तो ये रेमेडी आपके लिए है। एक कंटेनर में लें 2 टेबलस्पून हनी यानी शहद, टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी, ब्लैक पेपर पाउडर यानी काली मिर्च का पाउडर, सिनेमन यानी दालचीनी का पाउडर, कार्डेमम यानी इलायची का पाउडर, फ्रेश जिंजर जूस या जिंजर पाउडर यानी अदरक मिक्स करके रख लें और रोज़ाना 1 टीस्पून दिन में 1 से 2 दफ़ा यूज़ करें। कंप्लीट रेसिपी के लिए कैप्शन ज़रूर पढ़ें। इफ़ यू लाइक द वीडियो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड फॉलो फॉर मोर।